हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे फार्म एनिमल्स के नाम। गाय, बकरी, घोड़ा, बतख और भी बहुत सारे मजेदार जानवर। चलो मिलकर सीखते हैं फार्म एनिमल्स के नाम इंग्लिश और हिंदी में। तो चलो शुरू करें। ये है बच्चों काव। काव को हिंदी में कहते हैं गाय। गाय मतलब काव। नेक्स्ट है बच्चों बुल। बुल को हिंदी में कहते हैं बैल। बैल मतलब बुल। नेक्स्ट बच्चों ओक्स। ओक्स को हिंदी में कहते हैं बलद। बलद मतलब ओक्स। नेक्स्ट बच्चों क्लाफ। क्लाफ को हिंदी में कहते हैं बछड़ा। बछड़ा मतलब क्लाफ। नेक्स्ट बच्चों बाफेलो। बाफेलो को हिंदी में कहते हैं भैंस। भैंस मतलब बाफेलो। नेक्स्ट बच्चों गॉट। गॉट को हिंदी में कहते हैं बकरी। बकरी मतलब गॉट। नेक्स्ट बच्चों शीप। शीप को हिंदी में कहते हैं भेड़। भेड़ मतलब शीप। नेक्स्ट बच्चों राम। राम को हिंदी में कहते हैं मेरा। मेरा मतलब राम। नेक्स्ट बच्चों लाम। लाम को हिंदी में कहते हैं मेमना। मेमना मतलब लाम। हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में कहते हैं घोड़ा। घोड़ा मतलब हॉर्स। नेक्स्ट बच्चों मेयर। मेयर को हिंदी में कहते हैं घोड़ी। घोड़ी मतलब मेयर। नेक्स्ट बच्चों डंकी। डंकी को हिंदी में कहते हैं गधा। गधा मतलब डंकी। नेक्स्ट बच्चों म्यूल। म्यूल को हिंदी में कहते हैं खच्चर। खच्चर मतलब म्यूल। नेक्स्ट बच्चों कैमल। कैमल को हिंदी में कहते हैं ऊंट। ऊंट मतलब कैमल। नेक्स्ट बच्चों पीग। पीग को हिंदी में कहते हैं सुअर। सुअर मतलब पीग। नेक्स्ट बच्चों पिगलेट। पिगलेट को हिंदी में कहते हैं पिल्ला। पिल्ला मतलब पिगलेट। नेक्स्ट बच्चों डॉग। डॉग को हिंदी में कहते हैं कुत्ता। कुत्ता मतलब डॉग। नेक्स्ट बच्चों पपी। पपी को हिंदी में कहते हैं पिल्ला। पिल्ला मतलब पपी। नेक्स्ट बच्चों कैट। कैट को हिंदी में कहते हैं बिल्ली। बिल्ली मतलब कैट। नेक्स्ट बच्चों किटन। किटन को हिंदी में कहते हैं बिल्ली का बच्चा। बिल्ली का बच्चा मतलब किटन। नेक्स्ट बच्चों डक। डक को हिंदी में कहते हैं बतख। बतख मतलब डक। नेक्स्ट बच्चों डकलिन। डकलिन को हिंदी में कहते हैं बतख का बच्चा। बतख का बच्चा मतलब डकलिन। नेक्स्ट बच्चों गूस। गूस को हिंदी में कहते हैं हंस। हंस मतलब गूस। नेक्स्ट बच्चों गॉसलिन। गॉसलिन को हिंदी में कहते हैं हंस का बच्चा। हंस का बच्चा मतलब गॉसलिन। नेक्स्ट बच्चों हेन। हेन को हिंदी में कहते हैं मुर्गी। मुर्गी मतलब हेन। नेक्स्ट बच्चों रोस्टर। रोस्टर को हिंदी में कहते हैं मुर्गा। मुर्गा मतलब रोस्टर। नेक्स्ट बच्चों चिक। चिक को हिंदी में कहते हैं चूजा। चूजा मतलब चिक।
नेक्स्ट बच्चों, टर्की। टर्की को हिंदी में कहते हैं टर्की। टर्की मतलब टर्की। नेक्स्ट बच्चों, टर्की चिक। टर्की चिक को हिंदी में कहते हैं टर्की का बच्चा। टर्की का बच्चा मतलब टर्की चिक। नेक्स्ट बच्चों, पेगोन। पेगोन को हिंदी में कहते हैं कबूतर। कबूतर मतलब पेगोन। नेक्स्ट बच्चों, डव। डव को हिंदी में कहते हैं फाख्ता। फाख्ता मतलब डव। नेक्स्ट बच्चों, रैबिट। रैबिट को हिंदी में कहते हैं खरगोश। खरगोश मतलब रैबिट। नेक्स्ट बच्चों, हेयर। हेयर को हिंदी में कहते हैं शशक। शशक मतलब हेयर। नेक्स्ट बच्चों, रैट। रैट को हिंदी में कहते हैं चूहा। चूहा मतलब रैट। नेक्स्ट बच्चों, माउस। माउस को हिंदी में कहते हैं मूसक। मूसक मतलब माउस। नेक्स्ट बच्चों, डंकी फॉल। डंकी फॉल को हिंदी में कहते हैं गधे का बच्चा। गधे का बच्चा मतलब डंकी फॉल। नेक्स्ट बच्चों, गूस फीमेल। गूस फीमेल को हिंदी में कहते हैं हंसनी। हंसनी मतलब गूस फीमेल। नेक्स्ट बच्चों, पीकॉक। पीकॉक को हिंदी में कहते हैं मोर। मोर मतलब पीकॉक। नेक्स्ट बच्चों, पीहन। पीहन को हिंदी में कहते हैं मोरनी। मोरनी मतलब पीहन। नेक्स्ट बच्चों, पीकॉक चिक। पीकॉक चिक का मतलब मोर का बच्चा। मोर का बच्चा मतलब पीकॉक चिक। नेक्स्ट बच्चों, फिजन। फिजन को हिंदी में कहते हैं तितर। तितर मतलब फिजन। नेक्स्ट बच्चों, क्विल। क्विल को हिंदी में कहते हैं बटेर। बटेर मतलब क्विल। नेक्स्ट बच्चों, स्वान। स्वान को हिंदी में कहते हैं राजहंस। राजहंस मतलब स्वान। नेक्स्ट बच्चों, डाफिगॉन। डाफिगॉन को हिंदी में कहते हैं कपट। कपट मतलब डाफिगॉन। नेक्स्ट बच्चों, याक। याक को हिंदी में कहते हैं जैक। जैक मतलब याक। नेक्स्ट बच्चों, लामा। लामा को हिंदी में कहते हैं लामा। लामा मतलब लामा। नेक्स्ट बच्चों, अल्पेका। अल्पेका को हिंदी में कहते हैं अल्पेका। अल्पेका मतलब अल्पेका। नेक्स्ट बच्चों, गिनी फाउल। गिनी फाउल को हिंदी में कहते हैं गिनी मुर्गा। गिनी मुर्गा मतलब गिनी फाउल। नेक्स्ट बच्चों, सिल्कोराम। सिल्कोराम को हिंदी में कहते हैं रेशम का कीड़ा। रेशम का कीड़ा मतलब सिल्कवोराम। नेक्स्ट बच्चों, हनी बी। हनी बी को हिंदी में कहते हैं मधुमक्खी। मधुमक्खी मतलब हनी बी। बच्चों, आज हमने सीखा फार्म एनिमल्स का नाम। उम्मीद है तुम्हें बहुत मजा आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।